तो गाइस नारुतो एनिमे में 5 तरह के चाक्रा नेचर होते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि हर एक चाक्रा नेचर का सबसे गॉड लेवल यूजर कौन है? अगर नहीं पता तो आइए मैं बताता हूँ, लेकिन उससे पहले लाइक और सब्सक्राइब बटन को दबा देना। नंबर 5 फाइव स्टार, जिसका सबसे गॉड लेवल यूजर है मादरा उचिहा, जिसे कि आपने 4 गेट निंजा वॉर में देख लिया होगा। नंबर 4 वाटर स्टाइल, जिसका सबसे गॉड लेवल यूजर है तोबीरामा सेंजू, क्योंकि तोबीरामा सेंजू ने वाटर स्टाइल को उचिहा के 5 स्टार के लिए ही बनाया है। नंबर 3 लाइटनिंग स्टाइल, जिसका सबसे गॉड लेवल यूजर है सास्के उचिहा, क्योंकि सास्के ने लाइटनिंग स्टाइल के अनेक वर्जन बनाए हैं। नंबर 2 अर्थ स्टाइल, जिसका सबसे गॉड लेवल यूजर है ओनोकी। नंबर 1 विंड स्टाइल, जिसका सबसे गॉड लेवल यूजर आप कमेंट में बताएं।